गाइस इस बार आसान दिया हूँ, गेस करिए कौन से ज़्यादा कौन जानवर है। और आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दिए, और अपने गर्लफ्रेंड से प्यार करते हो तो लाइक कर दीजिए, और अपने माँ से प्यार करते हो तो कमेंट सब्सक्राइब लाइक तीनों ही कर देना। ऑल डू ना भाई, आप सब्सक्राइब भी कर सकते, सब्सक्राइब मत कर, सब्सक्राइब तो कर देना ही कर देना। सब्सक्राइब करे तो आप प्यारी है। तो भाई गाइस और वीडियो में मिलते हैं।